Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Let unbox the purple second box. देखिए मैंने क्या क्या मंगाया है। वो मेरा पार्ट 1 था और ये मेरा पार्ट 2 है। मैंने बी ब्लेंड का इंटेंस मॉइस्चराइजर हेयर मास्क मंगाया हुआ था। देन मैंने नाइबे की लिपस्टिक मंगाई थी। गुड वाइब्स का सैशे मुझे फ्री मिला हुआ था। ये कोज़ारिक्स का सीरम मंगाया है स्नेल का। एंड देन गुड वाइब्स की गोल्डन ब्राइटनिंग पील ऑफ मास्क। बी ब्लेंड का हॉट शॉट होल्डिंग स्प्रे। ओके, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।